फ्यूल पंप कंट्रोल मॉड्यूल अगर खराब है तो किस तरह से पता चलेगा? अगर इसमें कोई मसला होगा तो सबसे पहले गाड़ी जो है वो लंबा सेल्फ लेगी और स्टार्ट नहीं होगी। अगर गाड़ी स्टार्ट भी होगी तो बहुत ज़्यादा लंबे सेल्फ के बाद गाड़ी जो है वो स्टार्ट होगी। इसके बाद जो प्रेशर होता है फ्यूल का वो कम होता है, जिसकी वजह से इंजन के अंदर पावर लॉस होती है, पुअर एक्सीलरेशन इसको आप कह सकते हैं। पंप के अंदर आवाज़ आ जाती है, इंजन की चेक लाइट भी कई केसेस में ऑन हो जाती है। और स्कैनर लगाने के बाद अगर आपको पता चलेगा, आमतौर पे जो इसके कोड होते हैं वो 627, 28 और 29 के कोड होते हैं। इसके बाद फ्यूल प्रेशर का एक टेस्ट किया जा सकता है जो कि फ्यूल गेज के जरिए होता है। आमतौर पे 180 बार से ऊपर इस प्रेशर को होना चाहिए। इसके बाद गाड़ी की जो वायरिंग है और कनेक्टर्स हैं इनको प्रॉपर्ली चेक कर लें कि वायरिंग कुछ अर्से के बाद इसकी जो शीट्स होती हैं वो फट जाती हैं और वायरिंग जो है वो शॉर्ट हो जाती है। क्या आपकी गाड़ी में वायरिंग शॉर्ट तो नहीं है, इसके कनेक्टर्स प्रॉपर्ली काम कर रहे हैं, जो इसके पीछे पिन्स होती हैं जिनको लुपियां कहते हैं वो लूज तो नहीं हो गई। अगर आपका भी कोई सवाल है तो 033547777763 के ऊपर व्हाट्सएप कर दें।